अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं Sconcer.com का यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। आज की इस वीडियो में हम 4 गेमिंग पीसी बिल्ड लेके हैं आपके लिए। चारों राइजन की गेमिंग पीसी बिल्ड है, इनमें मुख्तलिफ प्रोसेसर लगाए हैं। इनकी सारी डिटेल आपको बताऊंगा और प्राइस अपडेट भी आपको दूंगा और बताऊंगा कि ये बिल्ड कितने में बनी है और इसमें कौन सा प्रोसेसर हमने यूज़ किया है। और डिफरेंट है सारी। इनमें जो है वो हमने Ryzen 5 2600 प्रोसेसर यूज़ किया है, Ryzen 5 3600 है, 3600X है और Ryzen 5 5500 प्रोसेसर जो है वो हमने इसके साथ यूज़ किया है। तो इनकी प्राइस अपडेट आपको जो है वो आगे चल के बताएंगे और इनके साथ जो GPUs हमने यूज़ किए उसके बारे में बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुँच सकें। तो चलते हैं जी, आज की 4 गेमिंग पीसी बिल्ड जो राइजन की हमने किए हैं उनके बारे में आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, ये आपको जैसे केस भी छोटा नज़र आ रहा होगा, ये बिल्ड भी सबसे छोटी है। इसमें हमने यूज़ किया है प्रोसेसर Ryzen 5 2600 प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है और ये बिल्ड टोटल बनी है 90K की। इसके कंपोनेंट और प्राइस मैं आपको बताता चलता हूँ। अगर आपको अलग अलग इनके पहले स्पेसिफिकेशन बताऊँ और फिर प्राइस बताऊँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन आज जो है वो मैं इनके साथ ही कंपोनेंट के साथ साथ इनकी प्राइस भी आपको अपडेट देता चलूँगा ताकि आप लोग नोट कर लें इसमें कौन से कंपोनेंट लगे और ये बिल्ड 90K में कैसे बनी है। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे इस बिल्ड के अंदर हमने यूज़ किया है Ryzen 5 2600 प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। उसकी जो प्राइस हमने ऐड की है विद कूलर, तो इसका AMD का स्टॉक कूलर होता है, उसके साथ हमने इस प्रोसेसर को यूज़ किया है 20K में। इसी तरह इसके अंदर जो हमने मदरबोर्ड यूज़ किया है वो हमने A320 मदरबोर्ड यूज़ किया है, 2 रैम स्लॉट वाला मदरबोर्ड है। उसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो 17K यानी कि 17,000 रुपये में हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। और इसी तरह इसके साथ हमने 8GB रैम इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। DDR4 रैम लगती है, DDR4 8GB सिंगल स्टिक हमने इस बिल्ड के साथ जो है यूज़ किया है 4500 में। और इसी तरह इसके साथ हमने 128GB SSD इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है 3000 में और 500GB की HDD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 2K में यानी कि 2000 में हमने HDD 100% हेल्थ और 7200 RPM के साथ इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। नेक्स्ट बात करेंगे इसके केस की। इसके साथ जो हमने केस यूज़ किया है वो बोस का वुल्फ गेमिंग केस हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। ब्लैक कलर में गेमिंग केस है, 3 RGB फ़ैन है इसके साथ आपको मिलेंगे। फ्रंट और साइड इसका टेम्पर्ड है और जो फ़ैन है RGB फ़ैन है वो भी फ्रंट पे इसके लगे हुए हैं। बाकी इसके अंदर ऑप्शन मज़ीद 2 RGB फ़ैन लगने का, एक इसकी बैक साइड पर RGB फ़ैन लगा सकते हैं और एक इसके ऊपर भी आप लगा सकते हैं। इवन कि आप सिंगल लिक्विड कूलर भी आप इसके साथ जो है 120 mm वाला वो भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। इसकी PSU की बात करें तो इस बिल्ड के साथ हमने जो PSU यूज़ की है वो 500 वाट की 80+ ब्राउन्ज में हमने PSU इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। और ग्राफिक कार्ड की बात करें तो इस बिल्ड के साथ जो 90K बजट वाली बिल्ड है Ryzen 5 2600 वाली, इसके साथ जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो हमने GTX 1060 3GB 192 बिट और GDDR5 में ग्राफिक कार्ड इस बिल्ड के साथ जो है यूज़ किया है डुअल फैन में 27K में। तो जो इसके साथ PSU हमने यूज़ किया वो हमने 5000 में इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। गेमिंग केस की प्राइस आपको बताता चलो तो 12K में यानी कि 12,000 रुपये में हमने गेमिंग केस इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। और जो ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ किया है GTX 1060 3GB वो 27K में हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। तो इस तरह इसकी जो प्राइस मार्केट प्राइस है वो तकरीबन 95 से 96K बनती है, लेकिन हमने आपको डिस्काउंट करके 90K में बिल्ड बना के दी है। अगर आप ये राइजन की बिल्ड Ryzen 5 2600 A320 मदरबोर्ड के साथ बाय करना चाहते हैं और GTX 1060 3GB के साथ, तो आप इसको जो है वो 90K में बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट बिल्ड की तरफ आते हैं तो ये बिल्ड हमने की है 115K यानी कि 115K में हमने इस बिल्ड को यूज़ इसमें जो कंपोनेंट यूज़ किए हैं उसके बारे में आपको बताता चलूँ। तो इसके अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज़ किया है वो हमने Ryzen 5 3600 प्रोसेसर इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। उसकी प्राइस जो हमने ऐड की है वो हमने 25,000 इस बिल्ड के साथ ऐड की है। और इसके साथ जो हमने AMD का स्टॉक कूलर यूज़ किया है, जो AMD का स्टॉक कूलर आता है उसकी प्राइस जो हमने ऐड की है वो 2000 हमने इस बिल्ड के साथ जो वो ऐड की है। इस तरह इसके साथ हमने जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो B450 मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है। 4 रैम स्लॉट वाला मदरबोर्ड है लेकिन यूज़ में हमने यूज़ किया है मदरबोर्ड हमने इसके साथ यूज़ किया है। न्यू मदरबोर्ड भी हमने यूज़ किए हैं, वो हमने जो बाकी बिल्ड्स हैं उसके अंदर यूज़ किए हैं। उसकी प्राइस भी बताऊंगा आपको और उनकी वारंटी के बारे में भी बताऊंगा। तो इसके अंदर हमने B450 मदरबोर्ड यूज़ किया है। उसकी जो प्राइस हमने ऐड की है वो 24,000 इस बिल्ड के साथ ऐड की है। 16GB रैम हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया DDR4 में, वो हमने 10K में इस बिल्ड के साथ ऐड किया है। और इसी तरह इसके साथ हमने जो है वो 128GB SSD इस बिल्ड के साथ यूज़ किया 3000 में।
3000 में हमने जो है 128 GB SSD यूज़ किया और 1 TB की HDD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। 5000 में हमने जो है वो HDD इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। 500 वाट की ही PSU हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। 5000 में हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। और जो ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है, आप सबका फेवरेट ग्राफिक कार्ड है सफ़ायर नाइट्रो में स्पेशल एडिशन RX 590 8GB 256 बिट ग्राफिक कार्ड हमने जो है वो इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। और केस की बात करें तो इस बिल्ड के साथ जो हमने केस यूज़ किया है वो हमने बूस्ट का फॉक्स गेमिंग केस इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है विद 4 RGB फ़ैन है। इसके अंदर 3 फ़ैन इसके फ्रंट पे और एक इसकी बैक साइड पे फ़ैन है। टोटल 4 RGB फ़ैन हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किए हैं। फ्रंट और साइड इसका टेम्पर्ड है और ब्लैक कलर में ये भी गेमिंग केस है, बूस्ट का वुल्फ गेमिंग केस। आप जो है वो गूगल करके भी इसको चेक कर सकते हैं। तो ये हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो हमने 14K ऐड की है। और जो RX 590 8GB हमने यूज़ किया है इस बिल्ड के साथ वो 28K में हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। तो इस तरह ये 115K में ये बिल्ड बनती है। तो 1,15,000 रुपये में आप ये राइजन 3600 वाली बिल्ड जो है वो बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट हम चलेंगे जी, अगली जो बिल्ड हमने की है वो 140K बजट में हमने बिल्ड की है। इसके अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज़ किया है वो हमने Ryzen 5 3600X प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। वो उसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो 27,000 ऐड की है। और इसी तरह इसके साथ जो हमने AMD का कूलर यूज़ किया है वो भी हमने 2000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो ऐड किया है। नेक्स्ट बात करेंगे इसके मदरबोर्ड की। तो इस बिल्ड के साथ हमने जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो B450M मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है गीगाबाइट का। ये मैंने आपको लास्ट वीडियोस में भी आपने चेक किया होगा, इसका स्टॉक आया था तो उस दिन भी इसकी सारी डिटेल आपको बताई थी। ये 1 ईयर वारंटी के साथ मदरबोर्ड है और ये भी हमने 27K में इस बिल्ड के साथ जो वो यूज़ किया है। 16GB रैम हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। 10K में DDR4 रैम है। 256GB M.2 हमने जो है वो इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ की है। इनमें हमने SSD यूज़ की थी 128GB और इसके साथ हमने 256GB M.2 इस बिल्ड के साथ यूज़ की है 6000 में। और 2 TB की HDD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। इसकी स्टोरेज हमने ज़रा इंक्रीज़ कर दी है, 140K तक इसको ले गए। वैसे तो इसकी जो बिल्ड है वो तकरीबन 137 से 138K तक बन रही थी, तो हमने इसके अंदर 2 TB की HDD ऐड करके तो इसको जो है वो हम 140K तक ले गए। 2 TB की जो HDD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है वो 7500 में हमने यूज़ किया। और इसके अंदर जो हमने PSU यूज़ की है वो यूज़ में हमने यूज़ की है, मतलब कि जो स्लाइटली यूज़ आती हैं बाहर से वो PSU हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। 600 वाट की PSU हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है, वो 7500 में हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। और सोनिक का ब्लैक गेमिंग केस हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है विद 4 RGB फ़ैन। इसके फ्रंट पे भी 3 RGB फ़ैन और एक इसकी बैक साइड पे फ्रंट इसका मैश है और साइड इसका जो है वो टेम्पर्ड ग्लास है। और इसके ऊपर जो है वो RGB कंट्रोलर वाला बटन भी है। आप इसके जो फ़ैन की लाइट्स हैं उसको जो है वो इस बटन के साथ ऊपर से जो है वो कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो ये गेमिंग केस हमने सोनिक का इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो हमने 14K यानी कि 14,000 रुपये में इस बिल्ड के साथ ऐड किया है। लास्ट पे बात करेंगे इसके ग्राफिक कार्ड की। जो इस बिल्ड के साथ हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है 140K में वो हमने यूज़ किया है RX 5600 XT ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। 6GB 192 बिट और GDDR6 में ये ग्राफिक कार्ड है। AMD का ये ग्राफिक कार्ड है। डुअल फैन में XFX का ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया। तो इसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड किया है वो हमने 40K इस बिल्ड के साथ जो है वो ऐड किया। तो इस तरह ये 140K में जो है वो ये बिल्ड आपको मिल जाएगी। लास्ट पे बात करेंगे हमने जो बिल्ड की है 145K में। ये 145K में आपको गेमिंग PC बिल्ड मिलेगा। ये आपको जो है वो सबसे अलग नज़र आ रहा होगा, वाइट कलर में जो है वो हमने इसके अंदर केस यूज़ किया है। इनकी सारी डिटेल बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर इसके प्रोसेसर की। यहाँ पे आप इसके अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज़ किया है हमने Ryzen 500 प्रोसेसर इस बिल्ड के साथ ऐड किया है 28,000 में। और इसी तरह इसके साथ AMD का कूलर हमने जो है वो ऐड किया है 2000 के अंदर। और इसके अंदर जो हमने मदरबोर्ड यूज़ किया है वो A520 मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। 4 रैम स्लॉट वाला मदरबोर्ड है। फुल ATX मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है और वो भी यूज़ में हमने यूज़ किया है 24,000 में। नेक्स्ट बात करेंगे इसकी रैम की। तो इसके अंदर भी हमने 16GB रैम यूज़ की है, वो हमने 10K में इसके साथ यूज़ की है। 256GB M.2 इसके अंदर भी हमने यूज़ किया, वो भी 6000 में आपको जो है वो मिलेगी।
इसके अंदर जो हमने HDD यूज़ की है वो हमने 1 TB की HDD यूज़ की है। उसकी आपको जो है 100% हेल्थ और 7200 RPM वाली हम यूज़ करें। इसके अंदर वो हमने 5000 में इस बिल्ड के साथ ऐड की है। और इसके अंदर जो हमने PSU यूज़ की है वो बिल्कुल न्यू बॉक्स पैक PSU हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है 600 वाट की 11000 में। तो इसमें हमने आपको सारे ऑप्शन बता दिए ताकि आप लोगों के माइंड में अगर आप इसमें थोड़ा सी मॉडिफिकेशन करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हैं। इसके अंदर करना चाहें तो आप मतलब कि आपको जो है वो न्यू जो है वो PSU भी मिल जाएगी और यूज़ में भी मिल जाएगी 600 वाट की। इसके अंदर हमने न्यू में इसलिए यूज़ की है ताकि आप लोगों को उसके रेट का भी आइडिया हो जाए। तो हमने 11000 में इस बिल्ड के साथ जो वो PSU यूज़ की है, 1 ईयर वारंटी के साथ PSU हमने यूज़ की है। और इसके अंदर भी हमने सोनी का गेमिंग केस यूज़ किया है, R28 गेमिंग केस हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 4 RGB फ़ैन के साथ। सेम स्पेक के फ्रंट पे इसके जो है वो 3 RGB फ़ैन है, बैक पे 1 RGB फ़ैन है, फ्रंट मैश और साइड टेम्पर्ड ग्लास है। ये जो है वो वाइट वेरिएंट हमने जो है वो सोनी का हमने यूज़ किया। इसके भी यहाँ पे बटन है, यहाँ से आप इसकी जो है वो लाइट्स को जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो ये भी आप इसके अंदर जो है वो ऑप्शन आपको अवेलेबल होगा। इसकी जो प्राइस है वाइट कलर का जो गेमिंग केस है इसकी हमने 15 के इस बिल्ड के साथ रखी है। और लास्ट पे बात करेंगे इसके ग्राफिक कार्ड की। तो इसके साथ जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो GTX 1660 सुपर ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है MSI वेंटस में डुअल फैन में। उसकी जो प्राइस मार्केट है वो तो आपको पता है कि 45 से 46 के चाह रही है, लेकिन हमने जो है वो 44K में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। तो इस तरह ये वाली बिल्ड जो है वो आपको 145K में मिल जाएगी। अगर आप इनमें से कोई भी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो नीचे से स्क्रीन पे हमारा नंबर शो है, वहाँ पे जाके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारा स्टोर विज़िट करना चाहते हो तो आप हमारे स्टोर में भी आके जो है वो बाय कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताता चलो, इनके रेट एक दफ़ा मैं फिर जो है वो आपको टोटल कॉस्ट बता देता हूँ। मुझे जो है वो बहुत सारे लोग जो है वो डिमांड कर रहे थे कि राइज़न की जो है वो बिल्ड लेके आए। बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे थे मुझे और व्हाट्सएप पे मैसेजेस भी आ रहे थे। इसलिए आज जो है वो हमने सारी जो है वो राइज़न की बिल्ड बना दी है ताकि आप लोगों को सारा आइडिया हो जाए कि राइज़न के कौन कौन से प्रोसेसर हमारे पास अवेलेबल हैं और उनकी क्या प्राइस आ रही है और आपने उनके साथ कौन सा पैकेज अपना सेट करके बिल्ड बाय करनी है। आप इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो एक दफ़ा फिर मैं आपको जो है वो बताता चलूँ कि ये Ryzen 5 2600 वाली बिल्ड है। इसकी सारी स्पेक मैंने आपको स्टार्ट में बताई है, आप चेक कर सकते हैं। ये 90K में आपको बिल्ड मिल जाएगी। इस तरह ये Ryzen 5 3600 वाली बिल्ड है। इसके साथ जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो RX 590 ग्राफिक कार्ड यूज़ किया और इसकी 115K जो है वो बिल्ड की प्राइस बनती है। इसी तरह Ryzen 5 3600X प्रोसेसर हमने यूज़ किया है, वो हमने AMD RX 5600 XT के साथ जो है वो यूज़ किया। तो इसकी प्राइस आपको जो है 140K मिलेगी। लास्ट पे बात करेंगे Ryzen 5 5500 वाला पैकेज। इसके साथ हमने जो है वो ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है GTX 1660 सुपर ग्राफिक कार्ड। तो इसकी बिल्ड की प्राइस जो है 145K बनती है। इवन कि आप जो है वो इसके अंदर भी GTX 1660 सुपर लगा सकते हैं। इनमें से किसी के अंदर भी कोई भी चीज़ आप चेंज कर सकते हैं, सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। इसमें ये नहीं कि जो हमने बना दी है जस्ट वही आपको बिल्ड मिलेगी। इसमें आप अपनी मर्ज़ी से भी बिल्ड में जो है वो मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं। तो बाकी अगर आपको इस तरह का मज़ीद मालूमाती कंटेंट देखना है तो आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बाकी इनकी वारंटी जो है वो जो इसमें कंपोनेंट हमने यूज़ किए हैं उनकी वारंटी आपको जो है वो 7 डेज़ मिलेगी। बाकी जो न्यू कंपोनेंट हम यूज़ करेंगे उसकी आपको जो है वो 1 ईयर वारंटी मिलेगी। इसमें डेड और बर्न के अलावा तमाम आर्टिफैक्ट्स की वारंटी होगी। शिपिंग की बात करें तो शिपिंग ऑल ओवर पाकिस्तान में, पाकिस्तान के किसी भी कोने, किसी भी जगह और किसी भी सिटी में आप इसकी शिपमेंट मंगवा सकते हैं। डिलीवरी कॉस्ट आपने पे नहीं करनी, वो हमारी तरफ से आपको डिस्काउंट होगा। जस्ट आपने जो है वो 10% एडवांस देना है, बाकी डिलीवरी पे जो है वो आपने पेमेंट करनी है जो डिलीवरी करने आएगा आपको। बाकी फिर आपने मुझे देनी है इजाज़त। लेकिन आपको यहाँ पे ये बताता चलो कि नेक्स्ट इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि वो इंटेल पे इसी तरह मैं बिल्ड्स लेके आऊँ, तो इंटेल की बिल्ड्स के रेट भी आपको जो है वो आइडिया हो जाएंगे। फिर आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसके नीचे कमेंट कीजिएगा। तो मुझे तो इजाज़त मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़।